मूवी में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं आज देखो। नंबर 1, मूवी में बारिश की आवाज नकली होती है। ये आवाज पन्नी पे रेत गिरा के बनाई जाती है। नंबर 2, मूवी में पटाखों की आवाज बलून के ऊपर कार चला के रिकॉर्ड करते हैं। नंबर 3, मूवी में घोड़े दौड़ने की आवाज को नारियल को धरती पे मार के रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 4, मूवी में एयरक्राफ्ट की आवाज को पेपर शीट और टायर की मदद से निकाला जाता है। नंबर 5, फिल्मों में जो हड्डी तोड़ने की आवाज आती है वो असल में सब्जी तोड़ने की आवाज होती है।